तो सेवा करने का मौका हमको मिलता है कि हम लोग सब लोगों को यह दे सकते हैं सब लोग सुबह से तैयारी करते भूखे प्यासे रहते तो हर जगह उनको ये सुविधा मिलनी चाहिए कि कहीं पर भी उनको भूख लगाए प्यास लगाए तो कुछ मिले और यहाँ पर इतनी लंबी लंबी लाइन लगती है रात को तीन बजे चार बजे उसको देख करके हमको लगता है की ये जो सेवा है जब तक अपने पर... भारतीय जनता पक्ष वार्ड क्रमांक सत्तरच्या माजी नगरसेविका सौ सुनीता राजेश मेहता व राजेश मेहता यांच्या वतीने यंदा देखील गणेशोत्सवाच्या निमित्ताने गणेश भक्तांसाठी भव्य अल्पोपहाराचे आयोजन करण्यात आले होते मागील तीस वर्षापासून मेहता दाम्पत्य करत आहे गणरायाच्या भक्तांची सेवा सुमारे तीस वर्षांपूर्वी पाणी वाटपाने सुरू झालेली ही सेवा आज इतकी विस्तारली आहे की यावर्षी तब्बल एक लाख वडापाव वाटप करण्यात आले त्यासोबतच पाच हजार पेक्षा जास्त भक्तांना भोजनाचे वाटप करून हजारो गणेश भक्तांची सेवा करण्यात आली संध्याकाळी सात वाजल्यापासून सुरू होणारी सेवा पहाटे पाच वाजेपर्यंत सुरू असते यावेळी राजेश मेहता व सुनीता मेहता यांनी आपली प्रतिक्रिया कार्यकर्ता आणि प्रोग्रामसाठी या दिवस म्हणजे त्यांचा प्रेम आहे कधी पण काय प्रोग्राम असला मला बोलणार हाव तू मागाव आम्ही सर्व सोडून येतो काम धंदा सोडून इकडे येतो त्यामध्ये त्यांचा प्रेम आहे ते एरियातल्या सर्वांना पण बीएमसी वाले असू दे पोलीसवाले असू दे पहिला बोलणार पहिला खालो करो म्हणजे असं वाटतं वाटप के देखिए ये तो सेवा करने का मौका हमको मिलता है कि हम लोग सब लोगों को ये दे सकते हैं सब लोग सुबह से तैयारी करते भूखे प्यासे रहते हैं तो हर जगह उनको ये सुविधा मिलनी चाहिए कि कहीं पर भी उनको भूख लगाए प्याज लगाए तो कुछ मिले तो वही छोटा सा हमारा हेल्प है कि उनको भूख लगाए, तो लगाए तो उनको खाने के लिए कुछ दे प्याज लगाए तो नींबू पानी सादा पानी दे खाना खाने तो खाना की सुविधा दे ये हमारी छोटा सी हमारी तरफ से हम लोग मदद करना चाहते हैं अच्छा जी क्या मैंने जैसा पहले ही कहा कि जो कुछ करता है और जो कुछ करवाता है सब गणपति बापा करवाते हैं और ये जो ये जो इस जो हम जो छोटी सी सेवा देते हैं क्योंकि तो मैंने देखा हूँ कि जब विसर्जन करने के बाद में लोगों की जो स्थिति होती है कि एक एक बॉटल पानी के लिए भी वो तरसते हैं और यहाँ पर इतनी लंबी लंबी लाइन लगती है रात को तीन बजे चार बजे उसको देख करके हमको लगता है कि ये जो सेवा है जब तक अपने सांस में सांस है तब तक ये सेवा हम इसको चालू रखे और यही गणपति बापा का आशीर्वाद हमारे पर बना रहे गणपति बापा बस